हाय गाइज, आज के वीडियो में बताने वाला हूँ इंडिया का पहला इंडियन कंपनी जो 5G फ़ोन लॉन्च किया है, जो कि है लावा का लावा अग्नि 5G फ़ोन। ये 5G सपोर्टेड फ़ोन है जो इंडिया का फर्स्ट है। बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में, जो 6.7 इंच की FHD प्लस IPS डिस्प्ले आती है, जो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आती है। बात करते हैं मोबाइल के प्रोसेसर के बारे में, जो मीडियाटेक का डायमेंसिटी 810 प्रोसेसर आता है, जो बेहतरीन गेमिंग के लिए हाई क्वालिटी के गेम खेल सकते हैं, जो 5G सपोर्टेड फ़ोन है। बात करते हैं इसके मोबाइल के कैमरे के बारे में, 64 मेगापिक्सल रियल कैमरा आता है, 60 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा जो सेल्फी कैमरा है, जिसमें आपको अलग अलग फीचर मिलते हैं। नाइट मोड, आपको पोर्ट्रेट मोड। बात करते हैं बैटरी की, जो 5000 mAh की बैटरी है, 30 वाट सुपर फास्ट चार्जिंग मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, एंड्रॉयड 11 के साथ आता है। आपको इस एक ही वेरिएंट पे मिलता है जो 128 GB स्टोरेज के साथ आता है। बात करते हैं इसकी प्राइस की, जो 20,000 रुपये में आता है। ये 20,000 में वैल्यू फॉर मनी फ़ोन हो सकता है, आप इसे चेकआउट कर सकते हो। ये बेहतरीन फ़ोन जो इंडिया